हावड़ा से निकली ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार से दौड़ रही चलिए थी, देखते लेकिन हैं। कुछ किलोमीटर आगे एक आतंकवादी पुल पर टाइम बम लगाकर नदी में कूद जाता है। कंट्रोल रूम को खबर मिलती है, मगर ट्रेन की ब्रेक्स फेल हो जाती है। सामने मौत देखकर ट्रेन में चीख पुकार मच जाती है। कंट्रोल रूम तुरंत सेना को अलर्ट करता है। तभी भारतीय सेना का एक जवान बिना वक्त गवाए बोट लेकर निकल पड़ता है और पुल पर चढ़ने लगता है, लेकिन बम फटने में सिर्फ 5 सेकंड बचे थे और ट्रेन भी करीब पहुंच चुकी थी। जवान बिना सोचे बम लेकर नदी में कूद जाता है। नदी में बड़ा धमाका होता है, मगर ट्रेन सुरक्षित निकल जाती है। तभी नदी किनारे बहादुर जवान बहकर आता है, जो बुरी तरह घायल है और उसने सैकड़ों जानें बचा ली थी, मगर किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब